वेस्ट मटेरियल से एक गाड़ी बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए हमें ये चीज़ें ज़रूरत की होंगी, जिनमें आइसक्रीम स्टिक्स, 4 सेल, 1 सेल की डिब्बी और इसके लिए एक बटन, गाड़ी के 2 टायर, रबड़ बैंड, मोटर और जूस का पाइप। आइए हम बनाना शुरू करते हैं गाड़ी।
रहता है और हम इस तरह के मतलब प्रोजेक्ट ये भी डेली बनाते रहते हैं। अगर ये हमारा प्रोजेक्ट आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और शेयर लाजमी कीजिएगा। और अगर आपको इस तरह की वीडियो अच्छी लगे तो आप कमेंट में बता के तो हम बता देगा।